आज हम बात करेंगे एक ऐसी प्रॉब्लम के बारे में जिसमें छोटे से लेकर बड़ा व्यक्ति हर कोई परेशान है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे स्नोरिंग के बारे में, यानी कि खर्राटों के बारे में, जिससे आपका तो पता नहीं पर हाँ, जो आपके साथ सो रहा है वह जरूर परेशान है। अगर आपको भी ये समस्या है तो ये वीडियो आज आपके लिए है। कुछ आसान तरीकों के द्वारा आप खर्राटों की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। आज मैं आपको खर्राटों को बंद करने का उपाय बताऊंगा। दोस्तों, अगर आपको भी ये समस्या है तो आप कभी भी सीधा ना सोएं, हमेशा दाईं या बाईं करवट ही सोएं। इससे आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा मिलेगा। इसके अलावा हमारे आयुर्वेद में एक अणु तैल आता है। अगर आप रात को सोते समय अणु तैल की एक एक बूंद दोनों नाकों में डालेंगे तो आप खर्राटों की समस्या से जल्द ही छुटकारा पा जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप गाय का देसी घी एक एक बूंद नाकों में डालेंगे तो उससे भी आप इस समस्या से जल्द ही छुटकारा पा जाएंगे। धन्यवाद।